किसी का अंडर नहीं काम करना, मुझे खुद का बॉस बनना है। एक एटीट्यूड है, एक बर्निंग डिजायर है। फिर उसमें भी बताया गया कि आपको एक मास्टरमाइंड ग्रुप बनाना है। ऐसे लोगों के साथ रहो, ऐसे लोगों की बातें सुनो, ऐसे लोगों की किताब पढ़ो, ऐसे लोगों की कोर्सेज करो, सेमिनार्स करो ना, तभी तो आप उस लेवल में जाओगे। आपकी फ्रीक्वेंसी चेंज होनी है। तो मैंने वो किया, तो धीरे धीरे मेरा मनी ट्रायंगल बनने लगा। ਹੁੰਦੇ ਤੇਰੇ